तो गाइस आप लोग देख सकते हैं ये है मेरे तोते, खूबसूरत खूबसूरत तोते जिनको मैंने पिंजरे में बंद किया। और बस देख सकते हैं ये मेरे तोते हैं। तो ये देखिए ये दोनों बहुत अच्छे तोते हैं, एक दूसरे के साथ जंग नहीं करते और अच्छी तरह रहते हैं अपने पिंजरे में। तो अब मैं आप लोगों को अपनी मुर्गी दिखाने वाला हूँ। तो ये देखिए ये है मेरी मुर्गियाँ, एक मुर्गा है और एक मुर्गी है। आप लोग देख सकते हैं ये मुर्गा मुझे बहुत पसंद है और मुर्गी भी अंडे भी देती है और घर की पालन है, ये घर में पाला है इसको। तो आप लोग देख सकते हैं ये मेरी अच्छी खूबसूरत है। थैंक्स फॉर वॉचिंग गाइस।